हेलो गाइस, तो वेलकम बैक टू माय चैनल टैग विद संजीव। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है फ्री फायर गेम साउंड प्रॉब्लम। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप यहाँ पर फ्री फायर गेम जो है प्ले करते हो, प्ले करने का टाइम पर अगर आपका फ्री फायर गेम साउंड जो यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है, यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ रहा है मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। जब भी आप फ्री फायर कोई भी गेम प्ले वगैरह कर रहे हो, ठीक है, तो उस टाइम पर क्या होता है कि आपका साउंड जो है यहाँ पर कभी कभी ऊपर चला जाता है, कभी कभी नीचे चला जाता है। ठीक है, आपका गेम का साउंड जो वहाँ पर स्टेबल नहीं होता है। ठीक है, ज़्यादा कम यहाँ पर हो जाता है, तो आपको गेम खेलने का टाइम पर वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर क्या करना है, सभी स्टेप को आपको यहाँ पर फॉलो करना है। ये करने से आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना है, आपको एक बार फ्री फायर यहाँ पर जो एप्लीकेशन है उसको एक बार आपको चेक कर लेना है कि कोई भी न्यू अपडेट वगैरह आया हुआ है कि नहीं। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन करके चेकआउट कर लेना है। अगर आपने ऑलरेडी अपडेट करके रखा हुआ है तो क्या करना है, डायरेक्ट चला जाना है फ्री फायर पर। तो यहाँ पर मैं फ्री फायर को यहाँ पर ओपन करके मैं अभी आपको यहाँ पर दिखाऊंगा आपको यहाँ पर क्या सेटिंग्स करना पड़ता है। ठीक है, ये करने से आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं फ्री फायर को अभी ओपन कर रहा हूँ। ओपन करते मैं अभी आपको यहाँ पर दिखा दूँगा आपको यहाँ पर क्या प्रॉब्लम हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर अभी लोडिंग हो रहा है, अपडेट आ रहा है मेरा अभी यहाँ पर। तो अपडेट आ रहा है, तो अपडेट यहाँ पर एक बार यहाँ पर कर लेते हैं। ठीक है, अपडेट कंप्लीट होने के बाद अभी यहाँ पर मैं प्ले को क्लिक किया, क्लिक करते ही मेरा अभी फ्री फायर जो है ओपन हो रहा है। ओपन होते ही मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा आपको यहाँ पर क्या सेटिंग्स करना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले फ्री फायर को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मेरा फ्री फायर को ओपन होते ही मैं आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ पर मैंने मेरा फ्री फायर जो है ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद क्या करना है, सबसे पहले आपको जो राइट साइड का सबसे ऊपर पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जा रहा है, ये होगी आपका सेटिंग्स। तो आपको सेटिंग्स को क्लिक कर लेना है। ये सभी प्रॉब्लम जो है सेटिंग से यहाँ पर अभी आपको यहाँ पर प्रॉब्लम्स जो है आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने सेटिंग्स को क्लिक किया। सेटिंग्स को क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शंस वगैरह दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जा रहा है, ये होगी आपका साउंड। तो आपको साउंड को क्लिक कर लेना है। साउंड को यहाँ पर मैंने क्लिक कर लिया। साउंड को क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी आपको साउंड का जो ऑप्शन जो है पूरी तरीके से ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद भी आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शंस वगैरह दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, आपको इसको देख लेना है। ठीक है, ये जो यहाँ पर आपको मिल जा रहा है वॉइस देख सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है ऑटो बैलेंस। ठीक है, ऑटो बैलेंस दिया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑटो बैलेंस पर क्या क्या दिया हुआ है, एक दिया हुआ है ऑटोमेटिक, एक दिया हुआ है मैनुअल। अगर आपने ऑटो बैलेंस पर ऑटोमेटिक पर यहाँ पर आपने सेलेक्ट किया हुआ है, ठीक है, अगर आपका साउंड जो यहाँ पर अप डाउन हो रहा है, आपका साउंड कभी यहाँ पर ज़्यादा हो रहा है कभी कम हो रहा है, तो इसका मतलब है कि आपने यहाँ पर ऑटोमेटिक पर सेलेक्ट करके रखा हुआ है। ठीक है, अगर आपने ऑटोमेटिक को सेलेक्ट करके रखा हुआ है तो आपको साउंड जो यहाँ पर प्रॉब्लम आएगा। तो इसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पर मैनुअल को क्लिक करना है। मैनुअल को क्लिक करते ही क्या होगा कि आपका साउंड जो अभी पूरी तरीके से यहाँ पर हो जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए क्या करना है, मैनुअल को क्लिक करना है। तो अभी आपको क्या करना है, डायरेक्ट अभी आपको फिर से आ जाना है लॉबी पर। लॉबी पर आने के बाद फिर से आपको सेटिंग्स को ओपन कर लेना है और आपको साउंड को क्लिक कर लेना है। साउंड को क्लिक करने के बाद अभी आपको फिर से एक बार चेक कर लेना है कि आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक है क्या मैनुअल है। ठीक है, अगर आपका मैनुअल है तो आपका प्रॉब्लम जो अभी यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो आप ऐसे कर इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो यही था आज का प्रोसेस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।